पहचान के कविता की वापसी खंड में आपका स्वागत है। आज आपके सामने लेकर आया हूं शमशेर बहादुर सिंह की प्रसिद्ध कविता टूटी हुई बिखरी हुई। टूटी हुई बिखरी हुई चाय की दली हुई पांव के नीचे पत्तियां, मेरी कविता। बाल झड़े हुए, मैले से रूखे गिरे हुए, गर्दन से फिर भी चिपके, कुछ ऐसी मेरी खाल मुझसे अलग सी मिट्टी में मिली सी। दोपहर बाद के धूप छांव में खड़ी इंतजार की ठेले गाड़ियां, जैसे मेरी पसलियां, खाली मेरी पसलियां, खाली बोरे सूजों से रफू किए जा रहे हैं, जो मेरी आंखों का सूनापन है। ठंड भी एक मुस्कुराहट लिए हुए है, जो कि मेरी दोस्त है। कबूतरों ने एक गजल गुनगुनाई, मैं समझ न सका रदीफ काफिये क्या थे। इतना खफीफ, इतना हल्का, इतना मीठा उनका दर्द था। आसमान में गंगा की रेत आईने की तरह हिल रही है। मैं उसी में कीचड़ की तरह सो रहा हूं और चमक रहा हूं कहीं न जाने कहां। मेरी बांसुरी है एक नाव की पतवार, जिसके स्वर गीले हो गए हैं। छप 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 मेरा हृदय कर रहा है छप छप छप। वह पैदा हुआ है जो मेरी मृत्यु को संवारने वाला है। वह दुकान मैंने खोली है जहां पॉइजन का लेबल लिए हुए दवाइयां हंसती हैं। उनके इंजेक्शन की चिकोटियों में बड़ा प्रेम है। वो मुझ पर हंस रही है जो मेरे होठों पर एक तलवे के बल खड़ी है, मगर उसके बाल मेरी पीठ के नीचे दबे हुए हैं और मेरी पीठ को समय के बारीक तारों की तरह खुरच रहे हैं। उसके एक चुंबन की स्पष्ट परछाई मुहर बनकर उसके तलवों के ठप्पे से मेरे मुंह को कुचल चुकी है। उसका सीना मुझको पीस कर बराबर कर चुका है। मुझको प्यास के पहाड़ों पर लिटा दो, जहां मैं एक झरने की तरह तड़प रहा हूं। मुझको सूरज की किरणों में जलने दो, ताकि उसकी आंच और लपट में तुम फव्वारे की तरह नाचो। मुझको जंगली फूलों की तरह ओस से टपकने दो, ताकि उसकी दबी हुई खुशबू से अपने पलकों की उनींदी जलन को तुम भिगो सको। मुमकिन है। हां, तुम मुझसे बोलो, जैसे मेरे दरवाजे की शर्माती चूलें सवाल करती हैं बार बार मेरे दिल के अनगिनत कमरों से। हां, तुम मुझसे प्रेम करो जैसे मछलियां लहरों से करती हैं, जिसमें वो फंसने नहीं आती, जैसे हवाएं मेरे सीने से करती हैं, जिसको वो गहराई तक दबा नहीं पाती। तुम मुझसे प्रेम करो जैसे मैं तुमसे करता हूं। आई नो, रोशनाई में घुल जाओ और आसमान में मुझे लिखो और मुझे पढ़ो। आई नो, मुस्कुराओ और मुझे मार डालो। आई नो, मैं तुम्हारी जिंदगी हूं। एक फूल उषा की खिलखिलाहट पहनकर रात का गड़ता हुआ काला कंबल उतारता हुआ मुझसे लिपट गया। उसमें कांटे नहीं थे, सिर्फ एक बहुत काली, बहुत लंबी जुल्फ थी, जो जमीन तक साया किए हुए थी, जहां मेरे पांव खो गए थे। वो गुल मोतियों को चबाता हुआ, सितारों को अपनी कनखियों में घुलाता हुआ मुझ पर एक जिंदा इत्रपाश बनकर बरस पड़ा। और तब मैंने देखा कि सिर्फ एक सांस हूं जो उसकी बूंदों में बस गई है, जो तुम्हारे सीनों में फांस की तरह ख्वाब में अटकती होगी, बुरी तरह खटकती होगी। मैं उसके पांवों पर कोई सजदा न बन सका।
क्योंकि मेरे झुकते न झुकते उसके पांवों की दिशा मेरी आंखों को लेकर खो गई थी। जब तुम मुझे मिले, एक खुला फटा हुआ लिफाफा तुम्हारे हाथ आया। बहुत उसे उल्टा पलटा, उसमें कुछ न था, तुमने उसे फेंक दिया। तभी जाकर मैं नीचे पड़ा हुआ तुम्हें मैं लगा। तुम उसे उठाने के लिए झुके भी, पर फिर कुछ सोचकर मुझे वहीं छोड़ दिया। मैं तुमसे यूं ही मिल लिया था। मेरी याददाश्त को तुमने गुनाहगार बनाया और उसका सूद बढ़ाकर मुझसे वसूल किया। और तब मैंने कहा, अगले जन्म में। मैं इस तरह मुस्कुराया जैसे शाम के पानी में डूबते पहाड़ गमगीन मुस्कुराते हैं। मेरी कविता की तुमने खूब दाद दी। मैंने समझा तुम अपनी ही बातें सुना रहे हो। तुमने मेरी कविता की खूब दाद दी। तुमने मुझे जिस रंग में लपेटा मैं लिपटता गया, और जब लपेट न खुले तुमने मुझे जला दिया। मुझे जलते हुए को भी तुम देखते रहे और वो मुझे अच्छा लगता रहा। एक खुशबू जो मेरी पलकों में इशारों की तरह बस गई है, जैसे तुम्हारे नाम की नन्ही सी स्पेलिंग हो, छोटी सी प्यारी सी तिरछी स्पेलिंग। आह, तुम्हारे दांतों से जो दूब के तिनके की नोक उस पिकनिक में चिपकी रह गई थी, आज तक मेरी नींद में गड़ती है। अगर मुझे किसी से ईर्ष्या होती तो मैं दूसरा जन्म बार बार हर घंटे लेता जाता, पर मैं तो जैसे इसी शरीर से अमर हूं तुम्हारी बरकत। बहुत से तीर, बहुत सी नावें, बहुत से पर इधर उड़ते हुए आए, घूमते हुए गुजर गए, मुझको लिए सब के सब। तुमने समझा कि उनमें तुम थे। नहीं नहीं नहीं, उनमें कोई न था, सिर्फ बीती हुई अनहोनी और होनी की उदास रंगीनियां थीं फकत। तो ये थी कविता टूटी हुई बिखरी हुई। मचान के अगले अंक में फिर से आपके सामने एक नई कविता लेकर आऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।